अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे भाइयों। इस वक्त मैं जंग में मौजूद हूँ। RRPC की ऑफिशियल थर्ड रेस है जंग से रावलपिंडी 280 GPS की। 125 बर्ड्स हैं, 7 पार्टिसिपेंट्स हैं जो इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं और 280 GPS की ये रेस है जी, जंग से रावलपिंडी RRPC की थर्ड ऑफिशियल रेस। 9:15 बजे यहाँ से बर्ड रिलीज़ होंगे जी इंशाल्लाह। कुछ ही देर में भाइयों को शुगल दिखाते हैं। सब बास्केट्स की सील ओपन हो रही हैं जी। फ्रंट रेसिंग पिजन क्लब के जंग से जिनका ताल्लुक है, फ्रंट रेसिंग पिजन क्लब, 4 मेंबर्स माशाल्लाह यहाँ पे मौजूद हैं। बिलाल, समीर, अमे, बिल्लू सियाल, राणा आसिफ और मलक उस्मान साहब, चारों बंदे यहाँ पे मौजूद हैं जी। यहाँ पे हमारी रेस की लिब्रेशन के लिए यहाँ पे आए हैं। वो खुसूसी जंग से उनका ताल्लुक है, फ्रंट रेसिंग पिजन क्लब से उनका ताल्लुक है। यहाँ पे लिब्रेशन के लिए मौजूद हैं वो। 9:15 बजे यहाँ से बर्ड्स रिलीज़ होंगे इंशाल्लाह। भाइयों को शुगल दिखाते हैं। 125 बर्ड्स जी, जंग से रावलपिंडी RRPC की थर्ड रेस, 7 पार्टिसिपेंट्स। कुछ ही देर में यहाँ से रिलीज़ होंगे। भजन गो होने लगी। माशाल्लाह जी, परिंदे निकल गए हैं अपनी मंजिल की तरफ रवाना हुआ। दुआ गो सबके परिंदे खैरियत से अपने घर को पहुँचे।